અમદાવાદના રહેવાસી છે ત્યારે તારીખ વીસ મે હાજર ના રોજ સાંજના સમયે તેઓ પોતાના ઘરે હાજર હતા જ્યાં એક બુકાની ધારી ના ઈરાદે તેઓના ઘરમાં પ્રવેશ કર્યો હતો અને બંદૂક જેવું હથિયાર

लग रहा, लगा। तो यहाँ से लगा दिया कि वो कुछ बोलना भी है बोली मार दूंगा पैसे दे दो जो भी है कर अच्छा मतलब पूरा हिंदी में स्टार्ट कर दिया उसने बोलना जब पकड़ा और थोड़ी मार पड़ी बाद में गुजराती में तब तक तो हिंदी चली रही तो बोला कि जो भी है पैसे दे दो चोरी करने मतलब ये मैं रुकने आया हूँ ठीक है भैया रुकने आया तो मैं तेरा बोले कि ना बोला जाओ जो भी कहते हैं मतलब पांच हजार रुपया पड़े होंगे एक भी दिया पांच हजार पड़े होंगे ले ले थे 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 हो गए में निकाल के उसको ले लेना है अंदर जाते लेके आते हैं जानते गएने होंगे वो लाओ तो दो थे वो भी लेके आए फिर बोले नहीं ये तुम्हारी दो तीन गाड़ियां घुलती है ऐसा घर है पांच हजार के थे, थे और भी लाओ तो सब निकाल के लाए तो तीस चालीस हजार रुपया कुछ था वो निकाल फिर वो आगे चलते चलते बोला नहीं अब मेरे को पचास लाख दिए फिफ्टी ने वो तो पचास लाख पे आ मैंने सोचा तो अब मामला बोला वही चल रहा है मैंने बोला गवर्नमेंट ऑफिसर पे करने आया है और गवर्नमेंट ऑफिसर जब जॉब करता है पूरी दिल्ली तब जाके एक करोड़ डेढ़ करोड़ उनका पगार होता है और तो पचास लाख यहाँ मांगता है गवर्नमेंट ऑफिसर के पास नहीं होते तो इनफैक्ट गलत जगह गलत जगह पे आ गया नहीं नहीं तुम कुछ भी करो बैंक में जाओ इधर जाओ संबंधी को पकड़ो पचास लाख होना चाहिए बोला ठीक है मैं अपने एक दूसरे कुछ बात करते तो क्या मैं जहाँ बैठा था वहां पे मेरे पास कुछ था ही सामने की साइड में उनकी कोई पड़ा था वो तो इधर बैठ तो तो मैं उधर बैठता हूँ बात करते कोई नेगोशिएट करते बचा तो हो ही नहीं होता तो ये सब चली बात है मेरा प्लानिंग का सामने जाकर बैठे कुछ इनको जैसा आतना आएगा तो टैकल करूंगा तो वहां जाके बैठा और फिर बोला कि तुम्हारे लड़के को फोन करो ठीक है कि ये गया था बाहर उनको पता था बड़े वाला है वो उसने देखा था ये जा रहा था तो बाहर गया उसको फोन करो वो लेके आएगा चंक पॉइंट पे और तुम जाके लाओगे लड़का ही नहीं, नहीं। तो समझो सर दो फीट का दूरी था मतलब तो यही मौका है तो मैंने करा कि ऊपर तो उसने उसने अगर दो खाया किया ठीको मैंने फेंका उसके ऊपर तो थोड़ा वो लड़ चढ़ा गया तो कूद कर फिर मैंने हाथ पकड़ छटका फिर दोबारा पकड़ा छटका तो हम दोनों गिरे वो भी गिरा मैं भी गिरा तो उसको पीछे से पकड़ा मैंने जैसे पकड़ा ये दौड़ के उसने पैर पकड़ के खींचा उसका तो फिर तो हम दोनों के कंट्रोल में आ गया और ये तीन चार मिनट तक हम पकड़ के बैठे रहे वहां पर तब तक उसने क्या मेरे को बाहर भेजना था तो जो लोग उसने खोला था बंद किया था उसने खुद नहीं खोला था जाओ उसके लिए तो हमारा प्लस पॉइंट हो गया तो फिर लड़का तब तक तीन चार मिनट में आ गया दरवाजा खोलते फिर तो हम तीन हो गए तो कोई चिंता ही नहीं थी फिर पकड़ा और थोड़ी पिटाई पिटाई की फिर वो गुजराती मैं तो गुजराती तो सोसाइटी के सब आ गए और अंडर फोन गया तो पुलिस भी मतलब करीब 5-10 मिनट में पहुंच गई थी बहुत जल्दी आ गई इन मामलों से उसके बाद क्या रहता वहां वहाँ बहुत बहुत आपने बहुत ही अच्छा काम किया है इसके लिए बनवाया कुछ अपना अहमदाबाद में आपना आज एक लूट थई थी जो मैं रिटायर्ड डिप्टी कमिश्नर जो कस्टम्स की रि� રમેશભાઈ ચૌહાણ એમને બહુ બોલ્ડલી એક માણસ જે ઘુસ્યા હતા એની પાસે પિસ્ટલ હતી પિસ્ટલ હતી અને લૂંટવાના ઇરાદેથી જે ઘુસ્યા હતા એમને એની મિસિસને ત્યાં બહુ બહાદરી બતાવી પહેલાં તો એમની સાથે વાત કરી ક્યાં પૈસા જોઈએ કોઈ પૈસા લાયા કાઢીને એને જો વીસ પચીસ મિનિટ વાત કર્યા પછી એ જે ડિપ્ટી કમિશનર છે રમેશભાઈ અને એની મિસિસ એના બોલ્ડલી પકડી અને બંનેને બહુ બહાદુરી દાખવી છે અને એને આપણે આજે પ્રશંસાપત્ર આપે છે એ હું કહી શકું કે ખરેખર એ બોલ્ડ ડિસિઝન એ લોકોના હતા એને પકડી પાડવાના સામાન્ય રીતે તો રિટાયર્ડ માણસ એમ એમ પણ ડરી જાય તો એ આપણે પોલીસ તરફથી હું એમને ધન્યવાદ પણ વ્યક્ત કરું છું અને બાકી લોકોને પણ એડવા માગું છું કે આવા બોલ્ડની તમે આવા કોઈ લાગે તો તમે પકડી શકો એ આપણે એને બદાવીએ ત્યાં એમને જણાવેલો કે જયારે ફોન નંબરે ફોન કર્યો પાંચ મિનિટ પછી કુ પોલીસ પણ ત્યાં પહોંચી ગઈ હતી એટલે પોલીસનો પણ રેસ્પોન્સ આજકાલ બહુ શોર્ટ બહુ ફાસ્ટ છે તો એ ફરીથી હું ખૂબ ખૂબ ધન્યવાદ કરું છું માણસ પકડ્યા હતા એક દક્ષેશ કરીને હતા એ પકડ્યા છે અને એની સાથે એના ગેંગના માણસોની પણ આપણે ચકાસણી કરાવી રહ્યા છીએ તો આજે આયા એનો પણ હું અમે એપ્રિશિયેટ કર્યા પ્રશંસા પત્ર આપ્યા બાકી બીજા લોકોને પણ એના जमेंट मिली अन्य खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए खबरों का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को जरूर दबाएं।